यह एक अनोखी दोस्ती की कहानी है जहां हाथी और शेर एक दूसरे के साथ रहते हैं। दोनों जानवर एक दूसरे का साथ निभाते हैं, जैसे कि जंगल में उनकी मित्रता अटूट हो। एक दिन हाथी और शेर पानी के झील के पास एक साथ आते हैं, जहां वे अपनी मित्रता का जश्न मनाते हैं। वे न केवल एक दूसरे के साथ समय बिताते हैं, बल्कि जीवन के हर पल को साहस और खुशी के साथ जीते हैं। एक बार जब बारिश आई, हाथी ने शेर को बचाया, यह दिखाते हुए कि सच्ची दोस्ती हर परिस्थिति में साथ होती है। सूरज ढलता है और रात का अंधेरा छाने लगता है, परंतु हाथी और शेर की दोस्ती हमेशा चमकती रहती है। उनकी दोस्ती की खुशी जंगल में गूंजती है, जिससे सभी जीव जंतु इकट्ठा होते हैं और इस अनोखी मित्रता का आनंद लेते हैं। यह दृश्य दिखाता है कि कैसे उनकी दोस्ती ने हर दिन को एक नए रोमांच में बदल दिया है। वे गर्मी से बचने के लिए एक पेड़ के नीचे आराम करते हैं, यह दर्शाते हुए कि सच्चे दोस्त हमेशा एक दूसरे के साथ होते हैं। एक नया दिन शुरू होता है और हाथी अपने दोस्त शेर को नए रोमांच के लिए तैयार कर रहा है।